बारिश का मौसम था, वो उसको बोलूं? हाँ बोल दो बेटा, धीरे धीरे बोलना। बारिश का मौसम था, हाँ। दिन बड़ा ही धौसम था, भुट्टा खाने का मन था, छाता घर में भूल गया, जोरदार फिर बारिश हुई, भीग के मुझको सर्दी लगा, कोल्ड हुआ, फीवर आया, हालत में हो गई अच्छी।